सियांग टाउ हिल रोड। उस रात राहुल दास को लगा था कि वो बस घने कोहरे से गुजर रहा है, पर असली बात ये थी कि कोहरा उसे देख रहा था। रात इतनी भारी थी जैसे हवा भी डर के मारे रुक गई हो। पुराने स्कूल के पास अचानक उसके कान के बिल्कुल पास से एक बर्फ जैसी ठंडी सांस गुजरी और अंदर से बच्चों की एक ही लाइन बार बार बेजान आवाज में। राहुल ने कांपते हाथों से टॉर्च जलाई तो रास्ते के बीचों बीच खड़ा था एक छोटा लड़का, पूरा जिस्म साफ लेकिन कंधों के ऊपर सिर्फ काला खाली अंधेरा, जैसे उसका सिर रात ने निगल लिया हो। टॉर्च झपकी, अंधेरे की बिल्कुल गहराई से एक आवाज आई, इस बार कहाँ भागेगा राहुल, यहाँ तो कोहरा भी नहीं है।